तोता की दुखद कहानी। शिवा और तोता साथ साथ रहते थे। एक बार शिवा ने सारा गन्ने का जूस पी लिया, फिर भी उसका पेट नहीं भर पाया। उसने गुस्से में तोते पर चिल्लाकर उसको मारा। तोता घबरा गया और उसने एक केले का पेड़ लगाया, साथ ही हर रोज उसको ढेर सारा पानी दिया। धीरे धीरे पेड़ बड़ा हुआ और फलने लगा। फिर एक दिन तोते ने अच्छे केले तोड़कर ट्रॉली में भर दिए। शिवा ने सारे केले चट कर लिए, पर फिर भी उसका पेट नहीं भरा। तभी तोते ने शिवा को उठाकर एक लीची के बाग में पटक दिया। वहां पर ढेर सारी रसदार लीचियां थीं, जिन्हें देखकर शिवा का दिल भर आया। उसने जी भरकर लीचियां खाईं, पर इस दौरान बेचारा तोता एक कोने में चुपचाप रोने लगा। कितना किया फिर भी कोई साथ नहीं देता और कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता।